الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وخاتم الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سب حضرات عبادت کی نیت سے ایک بار نماز والا درود پاک تلاوت کر لیں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللہ تبارک و تعالی نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے اپنی مخلوقات کو جو اپنی بات پہنچائی ہے اس کے دو حصے ہیں. ایک تو وہ باتیں ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے لفظوں میں حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر نازل فرمایا اور آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ان باتوں کو جیسے آپ کو بتایا گیا تھا من وعن لفظ با لفظ اپنی امت کو پہنچا دیا. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معمول مبارک تھا جب آپ پر وحی نازل ہوتی تھی آپ نزول وحی کے فوراً بعد چند ایک مخصوص صحابہ میں سے کسی ایک کو بلاتے تھے اور اس کے بعد ان کو بتاتے تھے کہ یہ جو اب مجھ پر وحی نازل ہوئی ہے یہ ایک مستقل نئی صورت ہے یا کسی پہلے سے جاری صورت کا حصہ ہے. تو آپ کا طریقہ مبارک یہ تھا کہ اگر نئی صورت آپ پر نازل ہوتی تھی تو آپ اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھواتے تھے تو لکھنے والوں کو پتہ چل جاتا تھا کہ یہاں سے نئی صورت شروع ہو رہی ہے. قرآن مجید میں جیسا کہ ہم جانتے ہیں 114 صورتیں ہیں, چھوٹی بھی ہیں بڑی بھی ہیں, مختصر سے مختصر صورت تین تین آیتوں والی بھی ہے اور سب سے طویل سورہ بقرہ ہے جو 250 سپاروں پر مشتمل ہے, 200 کے لگ بھگ آیات ہیں اس میں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول مبارک یہ تھا کہ آپ اگر نئی صورت نازل ہوتی تھی تو اس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھواتے تھے, اور اگر کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ شروع میں نہ لکھواتے تو صحابہ لکھنے والے جو تھے ان کو معلوم ہو جاتا کہ یہ نئی صورت نہیں ہے. ایسی صورت میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی بتاتے تھے کہ ان آیات کو کہاں لکھنا ہے, کس آیت سے پہلے لکھنا ہے اور کس آیت کے بعد لکھنا ہے, کس جگہ پر اس کو لکھنا ہے. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی حیات طیبہ کے اندر چند صحابہ ایسے تھے جنہوں نے پورا قرآن مجید مکمل کر کے لکھا ہوا تھا, اپنے پاس ایک جگہ پہ جمع کیا ہوا تھا. یہ علیحدہ بات ہے کہ اس زمانے میں عرب کے معاشی اور معاشرتی احوال کے تناظر میں وہاں پر مکمل کتاب کا کوئی تصور نہیں تھا. وہاں پر نوشتوں کا, تحریروں کا, صحیفوں کا تو ایک خیال, ایک تصور, ایک آئیڈیا موجود تھا. لوگ معاہدوں کو لکھ لیا کرتے تھے, کسی اہم بات کو لکھ لیتے تھے, کوئی خطبہ بہت اچھا ہوتا تھا تو وہ لکھ لیتے تھے, کوئی نسب نامہ ہوتا تھا وہ لکھ لیتے تھے, کوئی شاعری کا ٹکڑا ہوتا تھا جو بہت اچھا لگتا تھا ان اشعار کو لکھ لیتے تھے, لیکن کسی مکمل کتاب کا تصور عرب کے معاشرتی حالات میں موجود نہیں تھا. وہاں کے لوگوں کو اس کا پتہ نہیں تھا. چنانچہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر جیسے جیسے وحی نازل ہوتی گئی اور لوگ اس کو لکھتے گئے تو انہوں نے یہ نہیں سوچا کہ یہ ایک مکمل کتاب ہوگی, جیسا کہ ان کے سامنے کوئی کتاب کا تصور نہیں تھا. چنانچہ جیسے جیسے وحی نازل ہوتی گئی اور آپ بتاتے گئے کہ کس آیت سے پہلے اور کس آیت کے بعد ان آیات کو لکھنا ہے, یہ صورت کہاں آئے گی اور یہ صورت کہاں آئے گی, تو اسی طرح لوگ لکھتے تو گئے لیکن ایک کتاب کی شکل میں بہت کم لوگوں کے پاس موجود تھا. جو بنیادی ذریعہ یاد کرنے کا, محفوظ کرنے کا تھا وہ حفظ تھا, لوگوں کو معلومات یاد رہتی تھیں چنانچہ وہ اسے محفوظ رکھتے تھے اور محفوظ
याद करके महफूज रखते थे, लिहाजा आगे सुनाते थे। और फिर इस याद करने के अमल में कोई एक दो आदमियों की खसूसियत नहीं थी, बल्कि आप अलैहिस्सलाम ने जो आखिरी हज किया उसमें लगभग 5 लाख के करीब सहाबा थे। तो हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को सुनकर महफूज करने वाले लोग इतने ज्यादा थे कि एक आध आदमी से अगर गलती हो भी जाए तो उसका बाकी रहना मुमकिन नहीं था। इसको इल्म की इस्तेलाह में तवातुर कहते हैं। तवातुर का लफ्जी मतलब होता है पै दर पै होना, एक के बाद दूसरा, एक के बाद दूसरा। लेकिन मुराद इस्तेलाह में यह होती है कि कोई बात इतनी ज्यादा मशहूर हो जाए कि अगर कोई एक या दो या 10 लोग उसमें तब्दीली करना भी चाहें तो तब्दीली ना कर सके, क्योंकि वो बात सबके पास मौजूद हो, उसके अंदर चंद लोगों का गलती पर इकट्ठे हो जाना मुहाल है, नामुमकिन है। इसको तवातुर कहते हैं। तो कुरान मजीद हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से ही मुतवातिर हो गया था। पूरे के पूरे कुरान को जानने और याद करने वाले लोग बड़ी तादाद में मौजूद थे। और उसके बाद आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ तो उस वक्त से लेकर आज तक हर जमाने के अंदर बहुत बड़ी तादाद में लोग ऐसे मौजूद हैं जिनके अंदर, जिनके सीनों में कुरान मजीद महफूज है। खुदा ना खास्ता अगर ये कागज़ पर लिखा हुआ मुसहफ हमारे सामने से उठा लिया जाए तो इंसान ऐसे बड़ी तादाद में मौजूद हैं जो इस पूरे कुरान मजीद को याद रखते हैं और इसके लफ्ज़ को दोबारा रिप्रोड्यूस करने पर, दोबारा लिखने पर, सुनाने पर कादिर हैं। ये कुरान मजीद का हिफाजत का एक मौजज़ा है। और इसकी एक मामूली सी मिसाल हर बरस रमज़ान के महीने में हम देखते हैं। अभी रमज़ान का महीना आने वाला है, अल्लाह तबारक ताला हमारे रजब और शाबान में बरकत दे और रमज़ान तक हमें पहुंचाए। रमज़ान के महीने में हम देखेंगे कि सफ़ेद दाढ़ी वाले, सारी ज़िंदगी दीन की खिदमत करने वाले इमाम साहिबान, हाफिज़ साहिबान, कारी साहिबान मुसल्ले पर खड़े होकर कुरान मजीद पढ़ते हैं। और अगर कहीं उनसे ज़बर ज़ेर भी ऊपर नीचे हो जाए, एक छोटा सा बच्चा जिसकी उम्र चंद बरस होती है वो उनकी गलती निकालता है और उनको गलत नहीं पढ़ने देता, और जैसे नाजिल हुआ था वैसे ही पढ़ा जाएगा तो आगे चलने देगा, वरना इमाम साहब को पीछे पीछे घुमाता रहेगा और इमाम साहब कहीं इधर उधर नहीं जा सकेंगे। ये अल्लाह तबारक व तआला का निज़ाम है कुरान मजीद की हिफाजत के लिए जिसको अल्लाह ने कायम किया। तो अल्लाह ने जो बातें अपने मखलूक के लिए बताई थी उनका एक हिस्सा तो ये कुरान मजीद है, और दूसरा हिस्सा वो है जो अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अतहर पर, आपके दिल पर नाजिल फरमाया, लेकिन उसके लिए कोई मखसूस अल्फाज नहीं तख्लीक फरमाए, मखसूस अल्फाज नहीं बताए कि इन अल्फाज में बयान करो, बल्कि आपके दिल में ख्याल आया, आपके दिल में पैदा हुआ कि आप ऐसे कहें। उसके बारे में कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, वमा यंतिकु अनिल हवा, ये जो हमारे पैगंबर मोहम्मद अलैहिस्सलाम हैं ये अपनी ख्वाहिश से कलाम नहीं करते, इन हुआ इल्ला वहयु युहा, जो भी बोलते हैं वो वही होती है, वो इनको दिखाया जाता है, बताया जाता है, उसी को बयान फरमाते हैं। तो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मजीद के अंदर बहुत सारे मकामात ऐसे हैं जिनके अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सराहतन और इशारतन अपनी उस वही को भी साबित फरमाया है जो कुरान में मौजूद नहीं है। मिसाल के तौर पर सूरह तलाक का वाकया मेरे जहन में आता है। सूरह तलाक और सूरह तहरीम दोनों ऊपर तले नाजिल हुई और एक ही वाकये के पस मंजर में है। हुजूर अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला सूरह तहरीम में गालिबन इरशाद फरमाते हैं कि आपके ऊपर हमने एक बात को खुफिया तौर पर जाहिर किया, आपने वो बात किसी और को बता दी, और वो बात जो आपने किसी और को बताई थी उसको आपने हुक्म दिया कि ये आगे मत जिक्र करना, और उसने आगे भी जिक्र कर दिया। अब वो बात जो अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अलैहिस्सलाम पर जाहिर फरमाई थी, जो कि छुपी हुई बात थी, पोशीदा बात थी, वो कुरान मजीद में कहीं मजकूर नहीं है। इसका मतलब ये है कि कुरान मजीद के अलावा भी अल्लाह ताला का हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मुकालमा होता था। कुरान मजीद के अलावा भी अल्लाह तबारक व तआला आ हज़रत सल्लम के दिल पर बातों को जाहिर फरमाते थे। एक बड़ी मशहूर मिसाल है। इसके अलावा और भी बहुत सी मिसालें हैं। मिसाल के तौर पर बार बार कुरान मजीद में फरमाया कि नमाज कायम करो, अकीमुस्सला अकीमुस्सला, लेकिन वो क्या होती है नमाज कायम करना, ये तो नहीं बताया।
एक जगह पे कहते हैं वरकअउ मअ राकईन, सूरह तौबा के अंदर, ये जो नमाज पढ़ने वाले हैं इनके साथ मिलकर नमाज पढ़ो। तो जाहिर है वो तो सहाबा थे जो नमाज पढ़ रहे थे जब यह आयत नाजिल हुई, लेकिन उनको नमाज पढ़ने का तरीका किसने सिखाया था? अपनी तरफ से तो नहीं कर सकते थे। बस मालूम हुआ कि कुरान मजीद से हटकर भी उनकी सिखाने का, उनकी तरबियत का, उनकी तालीम का कोई निज़ाम कायम था। फरमाया कि आतु ज़कात, ज़कात दो। और यहाँ पर जो काबिल गौर बात है वो है ज़कात देने का फरमाया। हालांकि ज़कात अरबी ज़बान में हलाल करने को, पाक करने को, सुथरा करने को कहते हैं, तो सुथरा करने को देने का कोई मफहूम अरबी एतबार से नहीं बनता। जिन लोगों ने अरबी, अरब लोग थे, अरबों में पैदा हुए थे, उनकी ज़बान अरबी थी, सैकड़ों बरस से यही ज़बान बोल रहे थे, सुन रहे थे, अरबों के माहौल में थे। हमें उर्दू इतनी अच्छी नहीं आती जितनी उनको अरबी आती थी, क्योंकि हम लोग जो हैं वो ऐसे ज़माने में रहते हैं जिसके अंदर मालूमात की यलगार है और रेलिवेंट और इररेलीवेंट हर तरह की मालूमात हमारे जो ज़र्फ है इल्म का उसको भर देती हैं और काम की चीज़ें रहती नहीं हैं और बेफायदा चीज़ों से हमारा दिमाग भरा रहता है। उन लोगों के यहाँ ये मामला भी नहीं था, उनके सामने इस तरह इंफॉर्मेशन का सैलाब नहीं था, सामने सामने की ज़रूरी ज़रूरी मालूमात होती थी, फितरी ज़िंदगी थी, लिहाजा ज़बान उनकी थी। लेकिन उसके बावजूद अगर किसी अरब को जो मुसलमान न होता, इस्लाम से पहले अगर कहा जाता आतु ज़का, तो वो कहता इसका मतलब क्या है, इसका तो कोई मतलब ही मेरी समझ में नहीं आता। हमारी ज़बान में आतु ज़का का मतलब कोई होता ही नहीं। चुनाचे आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब आपको हुक्म हुआ कि आतु ज़का, तो आपने इस पर अमल किया। कैसे अमल किया, वो अमल कैसे करना चाहिए था, कुरान मजीद ने तो नहीं बताया। बस मालूम हुआ कि कुरान मजीद के अलावा भी अल्लाह ताला हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बात करते थे, और वो बातें उसी तरह ज़रूरी थीं जैसे कुरान मजीद ज़रूरी। हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है, आपने इरशाद फरमाया अला इन्नमा उतीतुल कुरआन व मिसलहू मा, मुझे कुरान मजीद दिया गया और इस जैसी एक और चीज़ भी इसके साथ दी गई। और वो जो साथ दी गई है, वो साथ दी गई चीज़ भी उसी तरह ज़रूरी है, वैसी ही है जैसे कुरान मजीद है। और फरमाया कि यू शिकु अन यातिया अलन्नास ज़मानुन, करीब है कि लोगों पर एक ज़माना आएगा, एक आदमी अपने तख्त के ऊपर, अपने सोफे के ऊपर, लफ्ज़ बोला अरीका, जिसके बारे में मशहूर कौल ये है कि ऐसा तख्त जिस पर टेक लगाने की जगह हो, अरीका पर, अपने सोफे पर, अपने तख्त पर जम कर बैठा होगा, और उसके सामने जब मेरी अहादीस लाई जाएंगी तो वो कहेगा कि मैं इनको नहीं मानता। आप अलैहिस्सलाम ने पहले ही बता दिया कि ऐसा होगा। इसी तरह कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो फराइज़ मनसबी बयान किए कि आप क्या करें, आपको आपकी ड्यूटीज़ क्या हैं, आपकी ड्यूटी डिस्क्रिप्शन क्या है, करना क्या है आपने, आप नबी हैं, आप रसूल हैं, ये आपकी ड्यूटी का नाम है, आपके ओहदे का, आपके मनसब का नाम ये है कि आप नबी और रसूल हैं, आपकी फजीलत यह है कि आप खातमुन नबीयीन हैं, आप पर नबुवत, नबुवत और रिसालत का सिलसिला ख़त्म हो जाएगा। लेकिन इस नबुवत और रिसालत में आपको करना क्या है, आपका काम क्या है, रोज़मर्रा की जिम्मेदारियाँ आपकी क्या हैं, वो अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में एक से ज़्यादा मकामात पर इरशाद फरमाई। मिसाल के तौर पर सूरह आले इमरान में, सूरह तौबा में और सूरह जुमा में लफ्ज़ों के ज़रा ज़रा फ़र्क के साथ एक ही बात अल्लाह ताला फरमाते हैं। सूरह बकरा के अंदर भी इरशाद फरमाया, सूरह बकरा में जो वाक़या वो तो दिलचस्प है कि जिस वक्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने, बाप बेटे ने मिलकर मक्का शरीफ के अंदर अल्लाह के घर काबा की तामीर की, तो उस तामीर को मुकम्मल करने के बाद उन्होंने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ की, और दुआ की वैज़ यरफ़ऊ इब्राहीमुल क़वाइद मिनल बैत व इस्माईल रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, ऐ अल्लाह इस हमारे अमल को जो हमने तेरे हुक्म की तामील के लिए इख्तियार किया है इसको कबूल फरमा ले। हमारे उस्ताद यहाँ पर ख़ास तवज्जो दिलाते हैं कि देखो इब्राहीम और इस्माईल अलैहिस्सलाम, उनसे ज़्यादा अल्लाह को कौन महबूब हो सकता है। वो अगर अल्लाह से दुआ मांगते, इतना बड़ा अमल करके काबा शरीफ बना रहे हैं, उनके बाद से लेकर क़्यामत तक के लिए अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह की तजल्ली का मरकज़ है काबा शरीफ, अल्लाह ताला की तवज्जो उसकी तरफ मुंतकिल है, ऐसी मुंतकिल है कि वहाँ पर जाकर जो दुआ मांगते हैं अल्लाह कबूल फरमाते। मताफ़ के अंदर, मक्का शरीफ के अंदर 9 मकामात हैं जहाँ पर अल्लाह दुआ कबूल करते हैं, उनमें से सबसे बड़ा काबा शरीफ का इर्द गिर्द है, वहाँ पर अल्लाह ताला दुआ कबूल करते हैं। यानी इस तरह अल्लाह ताला की रहमत उसकी तरफ मुतवज्जे, ऐसा बड़ा अमल कर रहे हैं, क़यामत तक मुसलमानों की नमाजों का बंदोबस्त कर रहे हैं। देखा जाए तो खुद हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम आपकी नमाज भी बना रहे हैं इब्राहिम व इस्माईल,
और ये अमल करने के बाद ये नहीं कह रहे कि या अल्लाह इस जगह को जरा खूबसूरत बना देना, आबाद कर देना, और इस जगह के ऊपर जो जो नमाज पढ़े उसकी नमाजें कबूल कर लेना, बल्कि अपनी फिक्र कर रहे हैं, कह रहे हैं रब्बना तकब्बल मिन्ना, हमारे रब हमारे इस अमल को कबूल कर ले। ये है सबसे बुनियादी बात जो अल्लाह तबारक व तआला के साथ ताल्लुक में सबसे पहला कदम है कि इंसान अल्लाह के साथ अपने मामलात को सबसे पहले दुरुस्त करे। इसी तरह यहाँ पर हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने मुकम्मल करने के बाद जो दुआ मांगी, अपने आमल के कबूलियत की दुआ मांगी, अगर कोई कोताही रह गई है तो उस पर मगफिरत की दुआ मांगी, और उसके बाद कहा कि या अल्लाह आपने फरमाया था कि मैं एक नबी भेजूंगा, तो या अल्लाह रब्बना वबअस फीहिम रसूलन मिनहुम, ऐ मेरे रब इनके अंदर एक रसूल भी भेजियो जिसके काम वही हैं जो तूने बताए हैं। और वो काम क्या होंगे? वो काम ये होंगे कि युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, वो इन लोगों पर तेरी किताब को पढ़ेगा और इनको अकलमंदी की बातें सिखाएगा। और एक जगह पर है यतलू अलैहिम आयाती ही वही जकी ही, चार काम हैं जो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारियां हैं। यतलू अलैहिम आयाती ही, कुरान मजीद की आयतें वो इन लोगों पर तिलावत करेगा, कुरान मजीद की आयतें इन लोगों पर तिलावत करेगा, किस लिए? ताकि ये तेरी बात को सुनकर महफूज कर लें, ताकि इनको पता चल जाए कि कुरान मजीद में क्या क्या है, वो पढ़कर इनके सामने सुना दे। चुनाचे कुरान मजीद तो आपने सिखा दिया यतलू अलैहिम आयाती ही के जरिए से, उसके बाद फरमाया वयुअल्लिमुहुमुल किताब, इनको किताब सिखाएगा। ये सिखाना दूसरे वाला कौन सा है? पहले कह दिया यतलू अलैहिम आयाती ही, उनको आयात किताब जो है वो आप पढ़कर सुनाए, हज़रत सल्लम ने सुना दी, किताब लोगों ने सुन ली, सीख ली, उसके बाद तालीम कौन सी दूसरी है? वो तालीम है कुरान मजीद के मानी और मफहूम की तालीम। आप अलैहिस्सलाम ने बताया कि इसका मतलब और इसका मफहूम क्या है, और इसकी दो मिसालें अर्ज करूंगा। हजरत उमर बिन खत्ताब रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि आप फरमाते हैं कि मैंने सूरह बकरा को 2 साल में सीखा। 2 साल में सीखा उमर बिन खत्ताब ने, जो मतलब हमारी तारीख के सबसे ज्यादा बड़े दिमाग वाले, सबसे ज्यादा बड़े शुरूर वाले लोगों में से एक आदमी है, उनको 2 साल लग गए। हमारे मदरसे में कारी इसरार साहब 1 साल में बच्चे को पूरा कुरान हिफ्ज करवा देते। कौन सी चीज सीख रहे थे हजरत उमर? वो अल्फाज नहीं थे, वो अल्फाज से बढ़कर कुछ था। अल्फाज भी थे और उसके साथ साथ उसका पूरा पस मंजर था, उसके मफाहीम की कसरत थी, उसके मानी के अंदर जो जो हकायक पोशीदा थे वो सब थे, जो हजरत उमर को 2 साल लगे सीखने के लिए। और दूसरा वाकया बड़ा मशहूर हजरत अदी इब्ने हातिम रजी अल्लाह अन्हु का है। हातिम ताई का नाम हम सब जानते हैं, हातिम के बेटे थे, और हातिम ताई जो है वो कबीला बनू तय से ताल्लुक रखते हैं। और जिस आदमी को थोड़ा सा अरबी जबान का शौक हो वो जानता है कि बनू तय जो है उनको अपनी जबान पर बहुत ज्यादा फख्र था, हत्ता कि वो अपनी जबान के जो नुएंसेज होते थे, मामूली मामूली फर्कें होती थी, मामूली मामूली इम्तियाजात होते थे, उन इम्तियाजात पर बाकी सारे अरब से लड़ जाते थे। हमारे यहाँ हर जबान में फ़र्क होता है, मिसाल के तौर पर हम पंजाबी लोग जो हैं, हम खीर एक मिठाई को कहते हैं जो दूध और चावल बनाकर मिलाई जाती है, सराइकी लोग जो हैं वो खीर दूध को कहते हैं। एक लतीफ़ा हुआ, हमारे पास एक दोस्त आए हुए थे पंजाबी, वो बता रहे थे यार मैं फलां गांव में गया तो वहाँ पे सराइकियों के इलाके में, तो वहाँ पर दरवाजे पर दस्तक हुई और बंदे ने कहा खीर वाला, मैं जल्दी जल्दी चम्मच उठा के प्लेट उठा के चला गया कि यार खीर मिल रही है यहाँ पर। तो हर जबान के अल्फाज के फ़र्क होते हैं, ऐसे ही बनू तय जो था हातिम ताई का कबीला, उनकी जबान में बाकी अरबों से जो मामूली मामूली फ़र्क थे वो इस फ़र्क पर बहुत फख्र करते थे कि हमारी अरबी ऐसी है, हम अरबी जानने वाले हैं। वो अदी जो हैं जब वो उन्होंने इस्लाम कबूल किया, इस्लाम कबूल करने के बाद मदीना तैयबा में आ गए, कुरान मजीद पढ़ा था, सुना था, सूरह बकरा के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने सहरी का आखिरी वक्त इरशाद फरमाया वकुलू वशरबू हत्ता यतबयन लकुमुल खैतुल अबयज़ु मिनल खैतिल अस्वदि मिनल फज्र, उस वक्त तक खाते पीते रहो यहाँ तक के स्याह धागा और सफ़ेद धागा फजर का एक दूसरे से अलहदा हो जाए। तो अदी ने यह किया कि अपने तकिए के ऊपर एक काला धागा रखा और एक सफ़ेद धागा रखा और खाना खाना शुरू कर दिया, जब तक ये दोनों वाजे नहीं होंगे तब तक खाता रहूँगा। लेकिन थोड़ा थोड़ा शक था कि यार ये कभी करते हुए नहीं देखा हूँ मैंने, या मुसलमान तो इस्लाम सुबह जब हुई मस्जिद में आए हुज़ूर अकरम सल्लम की खिदमत में हाजिर हुए, अर्ज़ किया रसूल रात मैंने ऐसे किया है तो ये मैंने ठीक किया? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया नहीं, ये मकसूद नहीं है इस आयत का। इस आयत का मकसूद ये कि आसमान पर जो पहली रोशनी फैलती है, जो जिसको फजर मुस्तकील कहते हैं,
उस फजर को हम ये नहीं समझते कि वो सहरी का आखिरी वक्त है, जो फजर मुस्ततीर होती है, जो अर्जन फैलती है, एक तुलन फैलती है मशरक मगरब में, जो सूरज की पहला कोना निकलता है तो वो यूं रोशनी फैलती है, इसको कहते हैं फजर मुस्ततीर, लंबी फजर। ये वाली मुराद नहीं है, बल्कि फजर मुस्ततीर जब सूरज का एक लाइन एक कोस निकलती है तो यूं रोशनी फैलती है, इसको फजर मुस्ततीर कहते हैं। ये फजर मुस्ततीर जो है इसको दूसरा धागा कहा गया, पहला काला धागा था और यह सफेद धागा। तो अदी इब्ने हातिम को अपनी अरबी दानी के बावजूद कुरान मजीद के अल्फाज का मतलब नहीं आता था, हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिखाने से मालूम होता था। यह है युअल्लिमुहुमुल किताब, कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मत को किताब सिखाएंगे भी, सिर्फ लफ्ज नहीं बताएंगे, इनके मफाहीम और मानी भी जो अल्लाह के यहाँ मोतबर हैं, जो अल्लाह के यहाँ मुस्तनद हैं, जो अल्लाह ताला ने पसंद फरमाए, जो अल्लाह ताला ने मुराद लिए हैं, जो अल्लाह का मकसद और मतलब और मकसूद है, वो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताएंगे। दो बातें। तीसरी बात वल हिकमा, और इनको उमूमी अक्ल की बातें भी सिखाएंगे। अक्ल की बात क्या होती है, अक्ल किसको कहते हैं, वक्त मुख्तसर है वरना मैं तफसील से अर्ज करता, मुख्तसरन कहता हूँ कि अक्ल इंसान के तजर्बात की रोशनी में आइंदा के बारे में किए गए फैसलों के मजमूए का नाम। इंसान ने जो कुछ तजर्बा किया होता है उस तजर्बे से हासिल होने वाली मालूमात को वो अपने डाटा में कलेक्ट करता रहता है, फिर उसको मिलाकर वो आइंदा के जिन बातों का उसको तजर्बा अभी नहीं हुआ उन बातों के बारे में राय कायम करता है। ये राय कायम करने की सलाहियत इसको अकल कहते हैं। मिसाल के तौर पर एक आदमी है, उसने एक दफा देखा कि उसका एक दोस्त है उसका रंग सुर्ख हुआ हुआ है। उसने कहा कि तुम्हारा रंग सुर्ख क्यों हुआ हुआ है, उसने कहा पता नहीं यार जिस्म में भी दर्द हो रहा है। उसने कहा जिस्म में दर्द हो रहा है, चलो डॉक्टर के पास चलते हैं। तो डॉक्टर ने देखते ही कहा कि इसको बुखार है। इस आदमी ने इस तजुर्बे को अपने जहन में रख लिया, आइंदा जब कभी किसी का रंग इसने सुर्ख देखा और पता चला कि इसके जिस्म में दर्द है तो इसने फौरन फैसला दे दिया कि इसको भी बुखार है। ये एक तजुर्बे की बुनियाद पर आइंदा के तजुर्बात में राय कायम करने की सलाहियत, इसको अकल कहते हैं। अब मसला ये है कि कोई इंसान ऐसा नहीं है जिसको सारी दुनिया के सारे तजुर्बे हासिल हो गए हों, ऐसा तो नहीं हो सकता। इंसान की जिंदगी महदूद है, इंसान के तजर्बात महदूद हैं, इंसान के मौके महदूद हैं, इंसान के वसाइल महदूद हैं। इन थोड़े से वक्त के अंदर थोड़े से मौके के साथ थोड़े से वसाइल के साथ कोई आदमी सारी दुनिया के तजर्बात को इख्तियार करके उनकी बुनियाद पर सारे सही फैसले कर सके, ऐसा नहीं हो सकता। चुनाचे अकल की बातें बताने के लिए हमेशा किसी ऐसे आदमी की जरूरत रहती है जिसके तजर्बात ज्यादा हों। इसी वजह से छोटे उम्र में कम लोगों को कहा जाता है कि बड़ों की बात मानो, क्यों, क्योंकि उनके तजुर्बात ज्यादा हैं, क्योंकि उनके पास मालूमात का जखीरा ज्यादा है जिसकी बुनियाद पर वो जो फैसला करेंगे वो ज्यादा मालूमात की बुनियाद पर कायम होगा, चुनाचे ज्यादा अकल के मुताबिक होगा। लेकिन चाहे बड़े हों चाहे छोटे, बहरहाल सब महदूद हैं, अपने इलाके के अपने वक्त के अपने जमाने के तजर्बात के अंदर पाबंद हैं। तो किसी ऐसे की जरूरत हमेशा रहेगी जो मावराए इलाका हो, जो मावराए जमाना हो और मावराए मकान हो, वो अल्लाह सुबहानहु व तआला की ज़ात है। चुनाचे हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने ऐसी मालूमात भी अता फरमाई जो उमूमी अकल से मुताल्लिक हैं और आप अलैहिस्सलाम ने बताई, ये सिर्फ आपके अपने तजर्बात नहीं थे बल्कि ये अल्लाह तबारक व ताला की बताई हुई बातें थीं जिसने सब चीजों को पैदा किया है, बस वो सब चीजों के खवास को जानता है। और चौथा काम जो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी थी, फरमाया व युज़क्कीहिम, तीन जगह पर युज़क्कीहिम का लफ्ज आया। तज़किया लफ्जी तर्जमा वही है जो ज़कात के अंदर है, ज़कात वाले हरूफ ही हैं, जो ज़कात में ज़ा काफ और वाव है वही यहां पर युज़क्की के अंदर ज़ा काफ और या बन गया है, मतलब दोनों का पाक करना है। तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिम्मेदारी ये थी कि आप अपने मुखातबीन को, अपनी बात को मानने वालों को, अपने सामने मौजूद लोगों को पाक भी करें। और यहाँ पर जो लफ्ज़ बोला वो लफ्ज़ ग्रामर के अतबार से बाबे तफ़ईल का है, युज़क्की, शद आ गई ना यहाँ पर, काफ पर शद है तो शद का मतलब शिद्दत ही होता है, यानी जोर से पाक करें, बिल्कुल साफ सुथरा कर दें, आप उनको चमका दें। चुनाचे हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जो लोग ईमान लाए आपने उनको चमका दिया, आपने उनको ऐसा साफ कर दिया कि वो सबसे ज्यादा साफ हो गए। आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे इन्नी ला अख्शा अलैकुमुल फक्र, मुझे तुम्हारे बारे में अब इस
फकर का डर नहीं रहा। एक जगह एक दफा फरमाया कि इन शैतान कद यئس منكم ان تعبدوا الاوثان, शैतान अब मायूस हो गया है कि तुम अब बुतों की पूजा नहीं करोगे। ऐसा चमका दिया है कि अब शैतान को पता चल गया ये मेरे हाथ में आने वाले नहीं। एक जगह फरमाया कि हजरत उमर के बारे में मा दखल फी सकतिन इल्ला खरज शैतान मिनहा, जिस गली में दाखिल होते शैतान वहां से निकल जाता है। ऐसे चमके में शैतान कहता है अब ये मेरे बस के नहीं। तो ये तज़किया जो है ये वाहिद ऐसी चीज है जिसके अंदर अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसका फाइल बनाया, इसका इनिशिएटर बनाया। किताब तो अल्लाह ने अता की थी, उसकी आयतें आप पढ़कर सुना रहे थे, किताब अल्लाह की थी। युअल्लिमुहुमुल किताब, किताब की तालीम दे रहे थे, मानी और मफाहिम बता रहे थे, जाहिर है ऊपर से आए हुए थे आप बता रहे थे। और वल हिकमा, अकलमंदी की बातें बता रहे थे, अल्लाह ताला की बताई हुई अकलमंदी की बातें आप बता रहे। युज़क्कीहिम, और आप इनको पाक करेंगे। बाकी जगह पे ये नहीं कहा कि किताब जो है वो तो आपकी है और आप पढ़ाए, नहीं, किताब हमारी है, आप बस पढ़ के सुना दें, समझा हम खुद लेंगे, आप इनकी तालीम कर दें, समझा हम खुद लेंगे, लेकिन कहा कि पाक आप करेंगे। तो आपकी तरफ ये वाहिद फेल है जिसकी नस्बत की। तो मुफस्सरीन इसकी वजाहत यूं करते हैं, हजरत अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया इसका मतलब ये है कि आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत सहाबाए किराम अलैहिम रिज़वान को अपनी सोहबत से, अपने पास होने से, अपनी तवज्जो से और अपने दिल के तसर्रुफ से पाक किया। और इसकी मिसाल है कि हर इंसान बल्कि हर मखलूक अपनी सोहबत से मुतासिर होती है। अगर हम इस बात को मजीद वजाहत दे दें और मजीद वसअत दे दें तो डार्विन के मुताबिक तो पूरी कायनात जो है वो एडॉप्टेबिलिटी में चल रही है, ये देख रही है कि उसके इर्द गिर्द क्या है और उसके मुताबिक अपने आप को संवार रही है। तो इंसान जो है वो इस चीज में सबसे बढ़कर है, सबसे ज्यादा अपने इर्द गिर्द से मुतासिर होता है, चाहे उसके इर्द गिर्द अच्छा हो या बुरा हो। कुरान मजीद में अल्लाह सुभान व तआला ने सूरह तौहा के अंदर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को खिताब किया। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम उलुल अज़्म रसूल है, बड़े अज़्म वाले रसूल, उन रसूलों में से हैं जिनका जिक्र, बल्कि वो वाहिद रसूल हैं जिनका जिक्र कुरान शरीफ में सबसे ज्यादा आया। सबसे ज्यादा जिस नबी और रसूल का नाम कुरान शरीफ में आया वो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम। हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम कुरान मजीद के मुखातब हैं, कुरान मजीद का महबत है, आप पर कुरान नाजिल हुआ, लेकिन आपका नाम मुबारक कुरान शरीफ में सिर्फ चार दफा आया। बाकी मकामात पर अल्लाह तबारक तआला ने आपसे खिताब किया लेकिन नाम नहीं लिया। सिर्फ चार मकामात ऐसे हैं जहां पर आपका नाम आया, एक जगह आपको अहमद कहा, चार जगह मोहम्मद कहा, और वो जो अहमद कहा वो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जबानी कहा। लेकिन हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का नाम गालिबन 31 मरतबा कुरान मजीद में, अगर मैं भूल नहीं रहा। सूरह तौहा के शुरू में अल्लाह ताला ऐसे ऊंचे दर्जे वाले रसूल को मुखातब करके कहते हैं इन साअत आतियतुन, बेशक क़यामत आने वाली है, अकादु उख्फीहा, जिसको मैं जाहिर नहीं करता कि कब आएगी, इसलिए ताकि हर बंदा अपनी सोच से, अपने फैसले से अमल करे, मजबूर होकर ना अमल करे। जो हमने इसको इरादा या हुर्रा, फ्री विल का बंडल पैकेज दिया है, उस आजाद इरादे की बुनियाद पर फैसला करे। और आगे जो बात की वो बहुत अजीब है, फरमाया फला यसुद्दन्नक अन्हा मन ला युमिनु बिहा वत्तबअ हवाहु फतर्दा। क़यामत आने वाली है और मूसा अलैहिस्सलाम से ज्यादा किसका यकीन होगा, मेरा या हम लोगों का तो हो नहीं सकता। मूसा अलैहिस्सलाम को कह रहे हैं क़यामत आने वाली है, मैं इसको छुपा कर रखूंगा, अभी जाहिर नहीं करूंगा, लेकिन तुम्हें यह कहता हूं कि तुम फिरौन के पास जाते हो, फिरौन के पास मैं तुम्हें भेज रहा हूं नबी और रसूल बनाकर, उसकी हिदायत के लिए, बनी इसराइल की आजादी के लिए, जिनको उसने गुलाम बना रखा है। तो वहां जाकर देखो, वो बहुत बड़ी सोहबत है, बहुत बड़ी दरबार है, बड़ी हैबतनाक उसकी महजर है, उसके पास बहुत असबाब आलात हैं, बहुत टेक्नोलॉजी है, बहुत वसाइल हैं। तुम्हें कहता हूं फला यसुद्दन्नक अन्हा, इस क़यामत के आने के अकीदे से तुम्हें गाफिल ना कर दे कहीं वो, मल्ला युमिनु बिहा, वो जो इस पर ईमान नहीं रखता, वत्तबअ हवाहु, और वो जो अपनी ख्वाहिश की पैरवी करता है, फतरदाओ, तो तुम हलाक हो जाओगे। मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि फिरौन की सोहबत का ऐसा असर होगा, तो हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत का क्या असर होगा, जबकि मूसा अलैहिस्सलाम फिरौन की दुश्मनी के लिए, फिरौन के कलाकमा के लिए, उसकी बेखकनी के लिए, उसकी जड़ को काटने के लिए जा रहे थे, और सहाबा इकराम हुजूर अकदस सल्लम की खिदमत में अपने दिल को रोशन करने के लिए आते थे, पूरी मुआफ़त के साथ, जो पूरी मुआफ़त के साथ आए उसके दिल पर क्या असर होगा, जबकि वो जो मुखालफत के साथ जा रहा है उसको भी अल्लाह ताला वार्न कर रहे हैं कि वहां पर जाओगे तो उसके साथ होने का कुछ ना कुछ तुम पर असर हो सकता है।
अल्लाह ताला की सबसे बड़ी नेमत अल्लाह ताला की तरफ से मिलने वाली नेक सोहबत है, नेक मजलिस है, अच्छे दोस्तों का साथ है। हज़रत मुजद्दिद रहमतुल्लाह अलैह के मक्तूबात शरीफ में एक जगह पर आता है कि हज़रत ख्वाजा उबैदुल्लाह अहरार नक्शबंदियों के बहुत बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी मजलिस में एक दफ़ा उस जमाने के सारे बड़े बड़े नेक लोग मौजूद थे, बड़े बड़े पीर साहिबान औलियाउल्लाह। तो सब लोगों में गुफ्तगू ये चल निकली कि अगर किसी को पता चल जाए कि आज मेरी एक दुआ कबूल होगी या कोई कबूलियत दुआ का मौका मिल जाए, कोई वक्त ऐसा मिल जाए या कोई जगह ऐसी मिल जाए, तो उस वक्त कौन सी दुआ करनी चाहिए। तो सब लोग मुख्तलिफ बातें कर रहे थे, कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था, लेकिन जिस बात पर सबका इत्तेफाक हुआ वो ये कि दुआ ये करनी चाहिए कि अल्लाह ताला अच्छे साथी नसीब फरमा दे। इसलिए कि कुरान मजीद में बल्कि हदीस मुस्तफ़ा में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में इरशाद फरमाया कि ज़ाकिरीन की मईयत में बिला वजह किसी काम से बैठने वाले को भी अल्लाह ताला बदबख्त नहीं रहने देते। जो लोग अल्लाह ताला की याद में मगन होते हैं, फरमाया हुमुल क़ौमु ला यश्क़ा जलीसुहुम, ये ऐसी कौम है कि इनके पास बैठने वाला बदबख्त नहीं रहता। तो सबसे बड़ी नेमत जो अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से हासिल होती है वो अच्छी मजलिस है, और यही सोहबत है जिसने हजरत सहाबा इकराम को सहाबी बनाया। तो उलमा ये कहते हैं कि हम सब तो अपने अमाल की बुनियाद पर जज किए जाएंगे, हमसे तो अमल एक एक अमल के बारे में सवाल होगा, लेकिन हुजूर अकदस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा के लिए सबसे पहले तो सोहबत लिखी जाएगी, ये तो हो गई, अमल तो बाद में आएंगे, और वो सोहबत वो चीज़ है जिसने उन्हें उम्मत के तमाम अवलिया से बेहतर बनाया। अल्लाह तबारक व ताला अपने फजल व करम से हमें भी नेक सोहबत अता फरमाए, ऐसी सोहबत जो अल्लाह ताला की कुर्बत का सबब बने और अल्लाह ताला से गाफिल करने वाली चीज़ों से हमें हटाने का सबब बने। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।